गाइस वेलकम टू माय ब्लॉग। तो गाइस आप लोग ने देखा होगा कि मैं फ्रिज है क्या पता नहीं है, लेकिन बताता हूँ कुछ। मैं पुराना वाला फ्रिज इधर है, इसको ओपन कर लिया। तार और नहीं है, इसमें स्मेल आ रही है, ये देख सकते हो। और इसको और ये अपना टी है। फ्रिज देखना है, देख लो। तो गाइस नया फ्रिज दिखाने से पहले तो गाइस तुम लोग मेरा फुल वीडियो देख रहे हो ना यार, लेकिन तुम लोग मेरा गेमिंग वीडियो नहीं देख रहे, वो भी इसी चैनल पे फुल वीडियो में। गाइस प्लीज़ देख लो यार। और भाई लाइक सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार, प्लीज़ कर दो। मैं भी इधर अपना प्ले बटन सजाना चाहता हूँ भाई यार, सबके पास है भाई। अभी बज रहे हैं टाइम 2:20। अब हम चलते हैं अपने भैया का हाथ दिखाने। और चलिए चलते हैं, रुको मैं अभी चलता हूँ। तो गाइस मैं आ चुका हूँ अपने नए फ्रिज के लिए, और आप देख सकते हैं दिस इज माय न्यू फ्रिज। इधर गाइस रखने वाला भी दिया है, आलू वगैरह। इसको बंद कर देते हैं और 1 घंटा में ये बर्फ देख सकते हैं। इसको ऐसे बंद करना है, लेवल वाला कुछ इधर, और इधर भी अपना दिया है फ्रिज का खोलने के लिए। और इधर एक की है, की थी कुछ ये है, और कुछ रुको भाई दिख नहीं वाला कुछ इधर है। ओके तो गाइज अब इसको रख देते हैं। इसकी पूजा भी ऑलरेडी हो चुकी है। अगर आप लोग अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। आज मेरा शैम्पू भी आया है कुछ नया मॉडल का। ओ यार, ओहो भाई, तो चलो कुछ दिखाता हूँ। बाय बाय।